आज सुबह ठंड बहुत ज़्यादा थी क्योंकि सुबह मेरी वक्त पे आँख खुल गई। लेकिन ज़्यादा ठंड होने की वजह से मैं रज़ाई से बाहर ना निकल सकी और फिर मेरी आँख फिर से लग गई। जब मेरी आँख दोबारा खुली तो मुझे लगा कि मैं बहुत ज़्यादा लेट हो चुकी हूँ और मेरे हस्बैंड को काम पे जाने में भी लेट हो गया है और मुझे जल्द से जल्द नाश्ता बनाना है। मैंने बहुत सोचा और अंडों की सब्ज़ी बनाने का फ़ैसला लिया कि ये बनाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता। तो मैंने झटपट 3 अंडों को तोड़ा और फिर उसमें प्याज़ मिर्च डाल के उनको तला। फिर उसका मसाला रेडी किया और फिर उसके बाद मैंने तरी लगा के अंडों को उसमें डाल दिया और सब्ज़ी तैयार कर दी और फिर अपने हस्बैंड को खाना दे के लंच दे के उनको वक्त पे काम पे भेज दिया।